हेलो फ्रेंड्स, एसआर किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे मसाला भिंडी। इसके लिए हमको क्या क्या लगेगा चलिए हम आपके साथ शेयर करते हैं, बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने कढ़ाई चढ़ाई हुई है। इसमें हमको 1 चम्मच इसमें हम ऑयल डालेंगे। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें अब हम 1 चम्मच जीरा डालेंगे। मैंने 1 छोटी प्याज कट की हुई है। अब हम इसमें वो ऐड करेंगे। अब हमको इसको तब तक भूनना है तब तक ये ब्राउन ना हो जाए। प्याज ब्राउन हो गई है। अब हमको इसमें ऐड करना है 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब हमको इनको अच्छे से भूनना है। मसाला अच्छे से भून गया है। अब मैंने इस साइज की भिंडी ली हुई है। इनको 2-2 टुकड़े मैंने किए हैं बीच से। ये मैंने भिंडी को काट लिए हैं। अब हमको इसमें ऐड करना है। अब हमको इसमें नमक ऐड करना है। नमक स्वाद अनुसार ही ऐड करें। अब हम इनको ढक के पकाएंगे। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। बहुत अच्छी दिख रही है ये। अब हमको इसमें आधा लेमन यूज़ करना है। लेमन का रस निकाल लेंगे हम। इस तरीके से अपने लेमन का रस इसमें ऐड करेंगे। अब हम इसको 5 मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा मसाला बनकर तैयार हो गए हैं। चलिए अब हम इसको टेस्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये कंप्लीट हो गई है। बहुत ही कम समय में बन जाने वाली रेसिपी है। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।